So hello everyone. Welcome to the interview with founders. I'm your host Kinshu, and today we have with us Shivam Pal. Shivam is founder of the First 500 Days. So welcome to the show, Shivam. Thanks, Kinshu. Thanks for being here. So, means how are you? I'm fine. How are you? Yeah, I'm fine too. So Shivam, let's start with the interview. So first, tell me that what's the story behind your company? Okay. So about my company, First 500 Days. So basically, hota kya hai ki, if you look in the current scenario, 97% founders fail. Okay. Why? Because they don't have that knowledge, right? They don't get right mentors, they don't get right investors. They don't get right network. Okay. जब ऐसा चीज़ें नहीं मिलती तब mostly founders fail होते हैं. Since I'm also building startup from last 6+ years, ठीक है. तो इसके बीच में I tried many startups. मतलब there are around 4 to 5 startups in which I gave time around more than 1 year. And along with that, there are many small startups on which I worked around 1 month, 2 months, like that. Okay. And I think during my journey, I was fortunate enough that I got many people, okay, who are passionate about startups. I saw their success, and most of them I saw their failures. Okay. I want portion kiya unki energy mein kuch kami tha ya unke passion mein kuch kami tha. The only thing is they don't know how to do things right. Okay. So इनिशियली आल्सो उन लोग की चीज़ें डायरेक्टली बिजनेस बनाते कैसे हैं, स्टार्टअप बनाते कैसे हैं. आल्सो लर्न विद टाइम, करेंटली आल्सो आई एम लर्निंग, बट यस टू सम एक्सटेंट राइट नाउ आई हैव अ प्लेबुक. ओके, आई थिंक विद ऊंचाई आई गॉट अ वेरी गुड प्लेबुक ऑफ बिल्डिंग अ प्रॉफिटेबल स्टार्टअप बूटस्ट्रैप. ओके, जनरली पीपल हैव अ नोशन दैट यू मस्ट हैव टू रेज अ गुड अमाउंट ऑफ इन्वेस्टमेंट सो दैट यू कैन स्टार्ट वर्किंग ऑन इट. But it's right now, I'm fortunate enough that I'm confident enough that I can start bootstrap and I know how to make money out of the business. Okay. So with First 500 Days, my main intention is to build a startup ecosystem where we can help founders in building successful startups. Okay. So at First 500 Days, we figured out that there are 4 pillars of building a profitable startup. One is having right knowledge, right mentors, right investors, and right network. ठीक है. अब इसमें होता क्या है कि चारों चीजें काफी subjective होती हैं. The how you define right knowledge. There are so much knowledge on the internet. Just Google it. Okay, there are so many books on startup. There are so many podcasts or videos. Okay, but if you ask me now, which is the best book or best resource, I would say there is nothing. One good resource. Okay. See, if you look at the knowledge part, Asha mein jo bhi knowledge create hota hai, all that knowledge is mostly created by investors. Okay. Aur isse ek step piche jaye. Log content create karte hain. There are many companies who are creating content. Okay. Content creation ka fundamental principle kya hai? Ki lead generate karna taki se logo business chale. Theek hai. So जहाँ पे भी ये चीज़ आती है ना, लीड्स जनरेट करना है, बिजनेस करना है, वहाँ पे भी आप कंप्लीट 100% नॉलेज नहीं बोल सकते हैं. वहाँ पे एक बाइजेंस आते हैं बिजनेस को लेकर, ठीक है. या सिंगल पेयर आप इन्वेस्टर्स के भी नॉलेज को आप स्कैन करेंगे. जो भी इन्वेस्टर्स नॉलेज शेयर करते हैं उनका नॉलेज लिमिटेड होता है ताकि उनके पास फाउंडर्स के लीड्स आते हैं. बेसिकली फाउंडर्स उनके इन्वेस्टमेंट फॉर्म में अप्लाई कर पाए डिपेंडिंग ऑन देयर इन्वेस्टमेंट स्टेज. They create content. ठीक है. At holistic level, आप personally gain fund and good resource जहाँ पे एक proper playbook मिलता है startup बनाने के लिए. तो जिस तरह से होता है कि content is everywhere, but there is no content जहाँ पे लोगों को एक right resource मिलता है. ठीक है. और दूसरा चीज़ आप trend देखेंगे society में. आशा में ट्रेंड आ रही है कि टेक्नोलॉजी इज एडवांसिंग एट वेरी फास्ट पेस. ठीक है. बिकॉज ऑफ जनरेटिव AI, इंजीनियर्स हैव फिगर्ड आउट अ वेरी गुड वे कि आप कैसे जो आपके
रिडंडेंट जॉब्स होती हैं, जैसे आपके कस्टमर केयर हुआ, आपका सेल्स वाला रोल हुआ, या फिर आपका कंटेंट राइटिंग हुआ, वो चीज़ काफ़ी हद तक उस पर डिपेंडेंसी कम से कम होता है। ठीक है, अब यहाँ पे आप एडवांसमेंट तो देखेंगे, मैक्सिमम एडवांसमेंट इज क्रिएटिंग बाय बिजनेसमैन। ओके, आइडियली आपको जो सोसाइटी को ड्राइव करना चाहिए, दिस शुड बी ड्रिवन बाय पॉलिटिशियंस और स्पिरिचुअल गुरुज, बिकॉज दे हैव अ लॉन्ग टर्म परस्पेक्टिव, दे आर फॉर पीपल। ओके, बट अगर आप अभी टाइम पे देखेंगे तो करेंटली वर्ल्ड इज ड्रिवन बाय टेक्नोलॉजी पीपल और मोर प्रिसाइजली बिजनेसमैन। एक जब बिजनेसमैन किसी सोसाइटी को ड्राइव करता है तो अपने प्रॉफिट को ऑप्टिमाइज करते हैं कि पैसा कैसे बनेगा। ठीक है, तो आई थिंक फ्यूचर इज फॉर बिजनेसमैन, क्योंकि हमारी सोसाइटी में एक मेजर कंट्रीब्यूशन बिजनेसमैन का आता है, रादर पॉलिटिशियन स्पेशल गुरुज का। लेकिन आशा में स्पेशल गुरुज भी अपना बिजनेस कर रहे हैं और पॉलिटिशियंस अपना बिजनेस कर रहे हैं। सो यस, फ्यूचर इज फॉर बिजनेसमैन, बट पीपल डोंट नो हाउ टू बिल्ड अ गुड बिजनेस और हाउ टू बिल्ड अ राइट बिजनेस। अभी भी बहुत सारे लोग फंडिंग विषय पड़े हुए, फंडिंग मिले तभी हम लोग अपना स्टार्टअप स्टार्ट करेंगे। सो आई थिंक करेंटली माई ब्रॉडर परस्पेक्टिव इज टू सॉल्व दिस बिजनेस नॉलेज इशू, कि कैसे लोगों को राइट ब्रेन मिल पाए बिजनेस बनाने का। आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट बिग जॉइंट बिजनेसिस लाइक गूगल या फेसबुक, बट बिजनेस एट एनी लेवल। ठीक है, आप एक बिजनेस बना पाए उससे पैसा बना पाए, क्योंकि एट द एंड होल मोटिव इज बिजनेस करना। ऑल्सो फाइंड आउट किया स्टार्टअप जो लोग करते हैं तो वो भी फाउंडर्स ना पैसा नहीं बना, जितना इन्वेस्टर आपको पैसा बनाते हैं। सो वाई एम मोर हैव दी बूटस्ट्रैप, बिकॉज आई नो कि यार इन्वेस्टर्स से पैसा रेज करना इज मोर मेकिंग मनी फॉर इन्वेस्टर्स, नॉट फॉर यू, दैट्स व्हाई दे आर इन्वेस्टिंग मनी। ओके, और आप एक मेजर या फंड मेंबर्स आप देखेंगे जो लोग अपना इन्वेस्टमेंट फंड्स पर आप देखेंगे तो बहुत ही कम फंड्स प्रॉफिटेबल हैं। ठीक है, मोस्ट ऑफ दी फंड्स आर नॉट जनरेटिंग इनफ प्रॉफिट्स। व्हाट डज इट मीन कि ऑन एन एवरेज नेट स्टार्टअप जो लोग कर रहे हैं या नेट स्टार्टअप इकोसिस्टम आपका नेट प्रॉफिट क्रिएट करके नहीं दे रहा। ठीक है, लॉस में चल रहे हैं, व्हाट इट इंप्लाइज कि जो डायरेक्शन चल रही है डायरेक्शन गलत है। व्हाई? बिकॉज पीपल डोंट हैव दैट नॉलेज। सो माय इंटेंट इज कि हम कैसे नॉलेज वाले इश्यू सॉल्व करते हैं। फॉर दिस दे आर बिल्डिंग फर्स्ट 500 डेज। It's good. So, Shivam, tell us about any difficult decision that you took as a founder. I think there are many, I think every decision is difficult. Okay, it also depends on context, because context from decision layering. Okay, so I think in every context most of the decisions are difficult, whether it's team building, आपको टीम में किन लोगों लेकर के आना, और फायरिंग, आपको किन को टीम से निकालना है, या आपको डायरेक्शन कैसे सेट करना है। ठीक है, या फिर आपको आपकी प्रायोरिटीज क्या होनी चाहिए, किस बेसिस पे होनी चाहिए। ठीक है, सो आई थिंक टू सम एक्सटेंट एवरी डिसीजन इज डिफिकल्ट, बट आपके पास वो एंड गोल क्लियर ना, आपको अचीव करना क्या है एग्जैक्टली। मतलब यहाँ पे वेग से गोल्स की बात नहीं कर रहे कि यार हमें एक बड़ी कंपनी बनानी है, हमें इतना रेवेन्यू जनरेट करना है। इट्स मोर लाइक कि हमें इतने टाइम में इतना ऑब्जेक्टिव अचीव करना है। जब तक वो मेट्रिक क्लियर होती है तो डिसीजन लेना इजी होता है। यू नो कि यार हमें मान लीजिए अभी फॉर अस राइट नाउ और टारगेट इज टू बेसिकली बिल्डिंग $1 मिलियन एआरआर स्टार्टअप इन 1 ईयर। ओके, तो दिस इज मोर ऑफ अ डिफाइंड डिसीजन, नॉट इन 1 ईयर, बेसिकली 500 डेज। ओके, तो बेसिकली वी वॉन्ट इन आर फर्स्ट 500 डेज वी वॉन्ट टू बिल्ड $1 मिलियन एआरआर स्टार्टअप। ओके, तो अब हमें यहाँ पता है कि हमें यहाँ कितना रिसोर्सेज चाहिए, हम यहाँ पे बिजनेस वर्टिकल्स यहाँ पे क्या क्या होना चाहिए, रेवेन्यू कैसे आएगा, उस रेवेन्यू को जनरेट करने के लिए लीड्स कैसे जनरेट होनी चाहिए, देन सेल्स टीम स्ट्रक्चर कैसा होना चाहिए, देन प्रोग्राम्स किस तरह के हमें लेकर के आने हैं। ठीक है, अब इसमें जो चीज़ नहीं पता होती कि यहाँ पे कन्वर्शन कितना आएगा। ठीक है, मतलब कन्वर्शन बेसिकली लेट से मार्केटिंग में आपने पैसे पंप किए बट उस पंप के इक्वल कितनी लीड्स आएंगी। ठीक है, अब एक फनल आप लीड्स आ रही है बट उसके कॉरस्पॉन्डिंग कन्वर्शन कितना आएगा। ठीक है, अब कन्वर्जन से पर कन्वर्जन आपका टिकट साइज कितना होगा,
विद टाइम वी गेट क्लैरिटी ऑन दिस फनल, ताकि हम उसे गॉज कर पाए। मतलब मैं आपको सिंपल टर्म्स में समझाऊँ, अगर लेट से यू आर बिल्डिंग अ मशीन, लेट से आपने गड्ढा ढूंढा जहाँ पे सोना पड़ा हुआ, ठीक है, आपने एक गोल्ड माइन ढूंढे, ठीक है। आई थिंक फॉर एवरी बिजनेस द फर्स्ट स्टेप शुड बी फाइंडिंग दैट गोल्ड पिट, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप क्या होता है, आपको उसके अराउंड एक मशीन बनानी है। मशीन के पैरामीटर्स जितना वो क्लियर होंगे उतना आप बेटर डिसीजन ले पाएंगे, उसके अकॉर्डिंग देन प्लान कि यहाँ पे कितना डिस्ट्रीब्यूशन कैसा बिल्ड करना है, क्या क्या डिस्ट्रीब्यूशन की रखना है, सब क्वालिटी का सारी सब चीज़ें। तो ये आई थिंक इस तरह क्लैरिटी होना बिजनेस में इज अ गुड साइन कि आप राइट डायरेक्शन में। So Shivam, if you get an opportunity to go back in time, what would be it that you want to change? आई थिंक नॉलेज, आई विल इन्वेस्ट माई टाइम इन लर्निंग थिंग्स। मतलब बेसिकली अभी जो मुझे लगता है कि लोग पीपल स्टार्ट आउट ऑफ पैशन एंड एनर्जी, ओके, दे डोंट स्पेंड टाइम ऑन लर्निंग थिंग्स, But आई थिंक people बिकॉज ऑफ, learning is a good आई thing, na? डोंट थिंक सो, इट्स अ गुड थिंग। मतलब इट्स मोर लाइक कि आप सेम चीज को रीइन्वेंट कर रहे हैं, जो चीज बाकी लोग कर चुके हैं आप सेम चीज रिन्वेंट कर रहे हैं, आप सेम स्ट्रेस से गुजर रहे हैं, अपनी लाइफ को स्ट्रेस में डाल रहे हैं और एक हीरोइक वर्जन अपना इमेजिन कर रहे हैं, बट दिस इज नॉट द रियलिटी। और आप यहाँ पे एंड जर्नी की बात करेंगे, मोर देन 50% फाउंडर्स का क्रेडिट स्कोर खराब होता है। वट डज इट मीन, दे आर इन डेट, दे हैव अ बिग अमाउंट ऑफ लोन, मोर देन 50% फाउंडर्स, बहुत सारे फाउंडर्स पास अपनी टीम को देने के लिए पैसा नहीं होता, ठीक है। मतलब इट्स अप टू यू, आप ग्लोरीफाई क्या करें यहाँ पर, यू आर ग्लोरीफाइंग द ब्यूटीफुल जर्नी और पेनफुल स्ट्रगल। आप लोग दिखा कर रहे कि मजा स्ट्रगल में या जर्नी में, आई थिंक दैट्स पर्सपेक्टिव। आई एम मोर टूवर्ड्स की जर्नी अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। और आप पूरे अपने यूट्यूब डाल देंगे कि हर कोई यार सेम व्हील रीइन्वेंट करे और बहुत कम लोग सक्सेसफुल हो पाए, एट द एंड आपका सोसाइटी आगे नहीं बढ़ पाएगा, ठीक है। एट द एंड होगा क्या कि सब लोग सेम चीज रिपीट कर रहे होंगे। आप किसी भी सिविलाइजेशन की बात करें, होता क्या है कि बेसिकली एक जनरेशन ने अपने स्टेज में इतना शिफ्ट किया, नेक्स्ट जनरेशन उसके ऊपर आएगी ताकि और एडवांसमेंट हो पाए, नेक्स्ट जनरेशन उसके ऊपर आएगी, ठीक है। अगर आप सभी को बोल देंगे कि यार इतना आप आओ, फिर से नया पर्सन इतना आ रहा है, इतना आ रहा है, तो होगा क्या? लेट मी गिव यू, लेट मी शेयर ब्यूटिफुल स्टोरी, ओके। सो आज टाइम में मतलब हम, मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ यहाँ पे। तो एक बार अपने फ्रेंड से बात करेगा, सो शी इज वेरी रिच, ओके। तो मैंने उसको समझा कि यार हाउ शी इज सो मच रिच, एंड आई क्वेश्चन माई सेल्फ, आई एम नॉट दैट मच रिच, ठीक है। एंड लेट ट्राई टू फाइंड द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन, ठीक है। अब उसका जर्नी कैसा था, तो उसके ग्रैंडफादर ने एक दो पब्लिकेशन हाउसेस स्टार्ट किया, ठीक है। उसके दादा उसको एक सर्टेन लेवल तक लेके गए, देन उसके फादर आए, उसके फादर ने उसको और ऊपर बढ़ाया, अब वो आई, वो उसके ऊपर आगे बढ़ा रही है। तो आप यहाँ पे देखें तो उसके हर एक जनरेशन उसको आगे बढ़ा रही है, ठीक है। आई रिफ्लेक्टेड बैक इन माई पास्ट कि मेरे यहाँ पे एंसेस्ट्रल हिस्ट्री कैसा आ रहा है। माई ग्रैंड फादर इज अ फार्मर, उनसे बात करी, उनका स्टोरी क्या था, उन्होंने जीरो से स्टार्ट किया और सर्टेन स्टेज तक चीज़ों ले गए, ठीक है। मेरे पापा है, मेरे पापा 91 में दिल्ली आए, उन्होंने एक फैक्ट्री डाला, उनका सेम स्टोरी, उन्होंने जीरो से स्टार्ट किया और सर्टेन लेवल तक ऊपर लेके गए। फिर मैं आया, मैंने चीज़ों जीरो से स्टार्ट किया फिर ऊपर लेकर गया सडन लेवल तक, और हमारी चीज सेम चलती रहेगी। तो ओवर जनरेशन, हर जनरेशन जीरो से स्टार्ट करे सडन लेवल तक किस वाले के जा पाएगा, होगा क्या? तो नॉलेज बेसिकली आपको हर एक लेवल ऊपर लेके जाती है। सो शिवम, व्हाट वाज योर ग्रेटेस्ट अचीवमेंट एज अ फाउंडर? माय ग्रेटेस्ट अचीवमेंट एज फाउंडर, मतलब ऑल्दो आई हैव लॉट्स ऑफ अचीव, मतलब
materialistically have lots of achievements. Recently, my last startup was acquired. Okay. Currently, my current startup is also profitable and we're making a good amount of money. But I think my greatest achievement is one compliment that one of my team members gave me. Okay. One of my team members told that, Shivam, people respect you because of your leadership skills, not because of your position. And I think this was a great compliment for me. In the position where I respect that is greater. But आपकी पर्सनैलिटी वाले सारे लोग आपको रिस्पेक्ट कर रहे हैं बट इंडिविजुअल लेवल काफी बड़ा अचीवमेंट होता है. आई थिंक दिस इज व्हाट आई कंसीडर फॉर माय सेल्फ. सो हाउ वेल डू यू हैंडल क्रिटिसिज्म एज अ फाउंडर? मतलब अभी तक ऐसा बड़ा क्रिटिसिज्म आया नहीं, ठीक है. जहाँ पर एक होता है कि मेरी रातों में नींद खराब हो जाए, टेंशन हो जाए, बेसिकली व्हाट आई रियलाइज विद टाइम कि यार शांति से अपना काम करो, डोंट क्रिएट नॉइज. ऐसा नहीं कि कम काम कम कर रहे हो और शोर ज़्यादा कर रहे हो, ठीक है. वो लॉट्स ऑफ डिस्ट्रैक्शंस लेकर के आते हैं. तो मैं आपको बताऊँ, लास्ट 4 मंथ से मैंने कोई भी फालतू मीटिंग नहीं करी है. मतलब फालतू की मीटिंग में सेंस एक्सप्लोरेशन मीटिंग्स होती ना, लोग लिंक्डइन पे पिंग कर रहे हैं कि लेट्स हैव अ मीटिंग, या लोग व्हाट्सएप पे डीएम कर रहे हैं लेट्स हैव अ मीटिंग, या हैव सम क्विक कैचअप. आई जनरली अवॉइड and I have a good strategy to avoid this. Because what I've realized, this is a distraction. Okay. यहाँ पे लगता है कि कुछ हो सकता है, but ऐसा कुछ होता नहीं. This is the reality. So, I'm a person who शांति से अपना काम करते हैं. And just focus on my goal, कि अपना goal achieve करना. Have a clear goal. ठीक है. But in general, for criticism, I'm quite open. Always tell my team members that if you have any suggestions or feedback for me, please keep sharing with me so that I can improve on it. I think yes, whenever I get a feedback, I try to work on that. So, what do you think outside the box means creativity? What helps you think outside the box? Give yourself time. So basically, होता क्या कि लोग अपना काफी busy रखते हैं. बिजी रखने इन द सेंस कि यार सोशल मीडिया में बिजी है, अपने फ्रेंड्स में बिजी हैं, प्लानिंग में बिजी है, ठीक है. बट टाइम बड़ा रियलाइज कि यार एक टाइम रखो जब इन सब में कुछ कहीं भी इन्वॉल्व नहीं है, जहाँ पे आप वो फ्रीली सोच पाओ. मतलब फ्रीली सोचने इन द सेंस कि यार देखिए आपको सोचना अगर तो आप जब नीचे ऊपर उठते हैं उस टाइम के बाद आप फ्रीली सोच पाते हैं, ठीक है. मतलब हमेशा रोज के हसल में लगे रहेंगे ना, रोज के नॉइज में लगे रहेंगे तो आप उससे बाहर निकल पाएंगे, तो आप उसी उल्टे में फंसे रहेंगे. तो बेस्ट वे इज कि यार आप घर से बाहर निकलिए, अपना आपको टाइम दीजिए और बस अपना टाइम दीजिए, अपना थॉट्स आना स्टार्ट हो जाएंगे कि ठीक है अब इसके आगे क्या हो सकता है. नॉइज कम से कम करिए, डिस्ट्रैक्शन कम से कम करिए. फॉर मी आई थिंक फॉर थिंकिंग क्रिएटिवली ऐसा कुछ है नहीं मेरे पास में कि यार रोज का आधा घंटा मेडिटेट करूँ या इंटेलेक्चुअल लोगों से बात करूँ. आई थिंक आई एम अ इंटेलेक्चुअल पर्सन फॉर माई सेल्फ, ठीक है. हर एक इंसान को अपने लेवल को पता होता है इंटरनली. मैं आपके सामने कुछ भी बोलूँ बट इंटरनली आई नो हुआ है. आई थिंक आई एम द बेस्ट पर्सन फॉर माई सेल्फ हु कैन गिव बेस्ट सॉल्यूशंस. सो अपना टाइम दो. Definitely, definitely. So Shivam, when was the last time you took a risk and how did it turn out to be? I think everything is, I think this, when I started first 500 days, okay, so basically I started first 500 days at the start of this year. Okay, that time I had savings and I decided that I will move on a new journey and I will completely focus on this startup. Okay, I will not think of raising funds. I think that was also a risk. Before this, I left my full-time job in December 2021. Yeah. That time also had a risk, but I think my risks are more calculated risk. Calculated risk means I know ki yaar ye cheez nahi chali, so
वर्स्ट केस में क्या होगा मेरे साथ में? सो आई ऑलवेज सिक्योर माई वर्स्ट सिचुएशन कि बॉस इसके नीचे नहीं जाना। सबसे बड़ा रिस्क जो मैं जाके होगा आई थिंक एक्चुअली आई क्लियर जेड 2 टाइम्स। ओके इन 2014 आई प्रिपेयर्ड फर्स्ट ईयर फॉर जे एडवांस्ड एंड आई गॉट आईटी दिल्ली इंजीनियरिंग फिजिक्स, बट आई डिडंट लाइक इंजीनियरिंग फिजिक्स सो आई डिसाइडेड टू क्या बोलते हैं ड्रॉप ड्रॉप यू फॉर प्रिपेयरिंग अगेन फॉर जेई। ओके आई थिंक दैट वॉज द बिगेस्ट रिस्क फॉर मी, क्योंकि एग्जाम कई बार आपका लक बेस्ड भी होता है, यू डोंट नो कि नेक्स्ट एग्जाम में आप बीमार पड़ जाए, आपका प्रिपरेशन कैसा हो, क्या स्ट्रेस लेवल हो। तो जब एक बार मैंने भी बस एवरी वन टोल्ड मी कि यार तुम्हारा एग्जाम निकल गया तो ले लो जो मिल रहा है, डोंट गो फॉर अ ड्रॉप। मतलब उस टाइम पे माय सिचुएशन वाज लाइक यार लेट्स सी क्या होता है। Yeah. So, according to you, what's the important quality for a founder? Again, it's very subjective. Yeah. I think it's very subjective. Oh. We are all in the business. Okay. मतलब yeah. देखो, at the end, I think my defining moment is when I started realizing startup as a business. Okay. क्योंकि startup का जो कोई definition वो investors ने set की है, इसलिए ताकि उनका पैसा multiply हो पाए। But at the end, आप business करने के लिए market में। आपको पैसा बनाना है, आपको अपनी प्रोडक्ट स्लैश सर्विस से दुनिया चेंज कर, कुछ लोगों लाइफ वैल्यू ऐड करना है। आई थिंक वैलिडेशन इज द बिगेस्ट प्रपोजिशन। ओके सो आई थिंक हैविंग द क्लैरिटी का बिजनेस करेंगे कैसे और उसे एग्जीक्यूट करना इज द बिगेस्ट क्वालिटी। इवन इफ नाउ समवन कम्स टू मी फॉर इन्वेस्टमेंट, आई जस्ट सी टू थिंग्स कि यार उसको बिजनेस पे कितना क्लैरिटी है, दूसरा एग्जीक्यूशन उसका कितना स्ट्रांग है। And I think this is very subjective. At the Yeah. end, the game is making money, and there are many ways of making money. Yeah. So basically, how do you make sure that your team works together? This team is an important part for every startup. Yeah. How do you make I think sure? The first question should be ki aap team chahte kaise hain? Amazon like team ya WhatsApp jaisa team? Matlab kya hoga? Ki Amazon mein aapke lakhs of employees hain, WhatsApp mein aapke tens of employees the. I think at the time of acquisition, they had 50 employees. Okay. My philosophy is more towards here, team mein kam logo par effective logo. Theek hai. Mujhe kal ko ek factory nahi kholni hai jahan pe hundreds of employees kaam kar rahe hain. At the end, I want a company ki yaar jahan pe kam se kam logo aur har ek person effective ho. Effective means result la raha ho. मतलब मुझे नहीं चाहिए कि उभरंदा आखिरी मीटिंग मुझे ज्ञान दे रहा है, चीज़ें बता रहा है, मैं ओनली मैट्रिक के इसके रिजल्ट का लेकर क्या रहा है। माई जॉब इज टू प्रोवाइड द रिसोर्सेज टू दैट पर्सन, एट द एंड आई वांट रिजल्ट कैसा आ रहा है, रिजल्ट आ रहा है एवरीथिंग इज फाइन विद मी। कैसे कर रहा है क्या कर रहा है वो उसकी मर्जी है, रिजल्ट आना चाहिए। रिजल्ट नहीं आ रहा थिंग्स आर नॉट फाइन, यू हैव टू ब्रिंग इन रिजल्ट्स। So Shiva, when you were building your startup, what kind of challenges did you face? What in what terms? Like there are many aspects of building a startup. It can be team, it can be building process, it can be defining business model, it can be figuring out customer acquisition channels. Like which kind of problems you are asking about? Basic problems that every startup faces nowadays. Which kind of problems? Means basically, generally they face the problem of money and guidance. I think the biggest problem is basically कि business figure out करना कि business कहाँ बनेगा। ठीक है। अगर mostly founders की बात करेंगे, they are passionate, they are full of energy, चीजें करना start करते हैं, but at the end they don't know कि business कैसे बनेगा या business कहाँ पर है। सो इट्स व्हाट एक होता है ना यार बॉस, दिस इज द एग्जैक्ट वैल्यू व्हिच वी हैव प्रोवाइड टू कस्टमर्स एंड इन एक्सचेंज दैट वी विल गेट दिस मच अमाउंट ऑफ मनी फ्रॉम कस्टमर्स। तो ये आई थिंक बहुत सारे फाउंडर्स फिगर आउट नहीं कर पाते हैं। आई थिंक व्हेन आई स्टार्ट फर्स्ट 500 डेज दिस वाज अ फर्स्ट प्रॉब्लम स्टेटमेंट, कुछ भी करो बस फिगर आउट करो कि ये गोल्ड पिट कहाँ पर है, लाइक कॉल्ड इट एज गोल्ड पिट। ठीक है। यस फर्स्ट
टास्क शुड बी फाइंडिंग दैट गोल्ड पिट। आपका गोल्ड पिट पता है तो आपको पता है कि सोना निकालना कैसे, दूसरे चैलेंज आते हैं। डेफिनेटली. सो हाउ डू यू मेजर सक्सेस एज अ फाउंडर? ये ना सब्जेक्टिव क्वेश्चन, या आई नो. वेरी सब्जेक्टिव। लाइक आई कैन डिफाइन सक्सेस फॉर माई सेल्फ, ओके, बट आई कैंट जनरलाइज इट, या सो एंड आई थिंक इट्स नॉट दैट टू अकॉर्डिंग जनरलाइज इट। टू यू फॉर मी आई थिंक बिजनेस सक्सेस इज मोर टूवर्ड्स अचीविंग योर गोल्स। ठीक है, आपने गोल क्या सेट किया, उसे कितना अच्छे से अचीव कर पा रहे हैं। ठीक है, आई थिंक फॉर मी लिविंग गुड लाइफ इज अ हाई प्रायोरिटी। ठीक है, मतलब फॉर मी सक्सेस इज नॉट जस्ट हैविंग सक्सेस इन बिजनेस, फॉर मी सक्सेस इज मोर लाइक लिविंग हैप्पी लाइफ, अ लाइफ व्हिच आई कैन एडमायर फॉर माय सेल्फ। माय बिजनेस इज वन ऑफ द एस्पेक्ट, ओके, माय बिजनेस इज नॉट एवरीथिंग फॉर मी। आई हैव अ लाइफ दैट आई हैव टू लिव, दैट आई हैव टू एंजॉय। So Shivam, any tips that you would want to give the budding entrepreneurs? आई थिंक आई कैन शेयर माई प्ले बुक, मतलब कि लेट्स से इफ आई टू स्टार्ट अ न्यू स्टार्टअप, ओके, हाउ विल आई प्रोसीड ऑन बिल्डिंग दैट। सो मैं चीज़ों को ऐसे देखता हूँ कि पहला चीज़ क्या होता है स्टार्टअप में आप कूद रहे थे, मतलब पहला चीज़ आपका एनर्जी पास नहीं होता, पहला चीज़ तो आपका आता है कि यार बिजनेस फिगर आउट करना, गोल्ड पिट कहाँ पर है, कहाँ से पैसा बना पाएंगे। अब इससे पहले क्लैरिटी एक आती है कि आपको बनाना है क्या, आपको यहाँ पर एक एनजीओ टाइप का मॉडल बनाना है या एक बिजनेस बनाना है। एनजीओ इज लाइक जहाँ पे आप लोगों लाके वैल्यू ऐड करते हैं विदाउट केयरिंग मच अबाउट मनी। ठीक है, आपका सर्वाइवल चलता रहे और लोगों लाइफ में वैल्यू ऐड होता रहे, आप इससे खुश हो रहे हैं। आपको ये चीज़ बनाना है या आपको ऐसी चीज़ बनानी है जहाँ पर आप लोगों लाइफ में वैल्यू ऐड कर पा रहे हैं, प्लस अच्छा पैसा बना पा रहे हैं। ठीक है, सो लेट्स मूव ऑन टू नेक्स्ट स्टेप। आपने लेट से फिगर आउट किया कि आपको अच्छा पैसा बनाना है, तो उससे पहले आपको फिगर आउट करना चाहिए कि पैसा कहाँ पर है, दैट गोल्ड पिट। तो आपके सारे एफर्ट्स होने चाहिए, आप कुछ भी करिए आप गोल्ड पिट फाइंड आउट करिए। इसके लिए आई थिंक देयर आर मेनी थ्योरीज, लाइक अपना एमवीपी बिल्ड करिए, कस्टमर में रिलीज करिए, कस्टमर से फीडबैक लीजिए और अंडरस्टैंड करिए कितना आपको पे करेंगे, आपको समझ पाए कितने एफर्ट्स के लिए कितना पैसा आपको आ रहा है। ठीक है, देन इसके बाद में बिजनेस थेसिस बिल्ड करना कि ठीक है यार ये रहा गोल्ड पिट, अब यहाँ से हम सोना कैसे निकालेंगे। अब सोना निकालने से स्टेप्स क्या होते हैं, यहाँ पर फर्स्ट ऑफ ऑल यू नीड अ मशीन। ठीक है, मशीन को यू कैन रिलेट विद कस्टमर एक्विजिशन चैनल्स कि आप कस्टमर कहाँ से एक्वायर करेंगे। इसके बाद में नेक्स्ट स्टेप आपका सेल्स कैसे होगा इस पर, इसके बाद में नेक्स्ट स्टेप आपका डिस्ट्रीब्यूशन कैसा होगा, डिस्ट्रीब्यूशन स्लैश ऑपरेशन स्लैश प्रोडक्ट। ठीक है, आप वैल्यू कैसे देंगे, डिस्ट्रीब्यूशन बाद में ट्रेड कैसे करेंगे इस वैल्यू को। आपने वो जो थेसिस बन गया, उसके बाद आपके लिए टीम डिजाइन करना, उसके बाद आपके लिए मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज डिफाइन करना, प्रोसेस बनाना, हायरार्की डिफाइन करना, सब इजी रहेगा। बस सो दैट वाज ऑल, दैट वाज माय क्वेश्चंस. सो थैंक यू शिवम फॉर योर टाइम एंड थैंक यू फॉर बीइंग हियर विद अस एंड ऑल द बेस्ट फॉर योर थैंक्स स्टार्टअप. इंशू। Thank you. Yeah.